दोस्तों, कैसे हो आप? मैं इसके राइडर न्यू वीडियो के साथ। तो चलो, आज संडे था तो मैंने सोचा चलो वीडियो शूट करने चलते हैं। और भाई को हमने बुलाया है, वही पुराने भाई हमारे NFZ, आगे येलो कुर्ते में। तो मैंने कहा चलो चलते हैं। उनकी रेस लगी KTM से। और मौसम देख लो दोस्तों, कितना औसम हो रहा है, एक नंबर। और दोस्तों साउंड सुन रहे हो, अनलिमिटेड साउंड। ये देखो बीच में। और हमारे साथ है भाई, एक छोटा भाई है हमारा, पीछे बैठा हुआ है, क्योंकि मैंने सोचा चलो अकेले के चलते हैं, भाई को साथ में ले लेते हैं। तो भाई को साथ में ले लिया है और चलते हैं एक अच्छे मौसम के साथ एक छोटी सी राइड पे, जो अनलिमिटेड वाली है। देख रहे हो दोस्तों, मौसम कितना अच्छा हो गया है एकदम। जब निकले थे तो धूप निकल रही थी, उसके बाद अब देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है। हमारा को एंजॉय करते हुए दोस्तों, देख लो फुल। और आज हवा भी इतनी तेज हो रही है कि बाइक स्पीड में चल नहीं रही है, हवा बहुत ज़्यादा काट रही है। और वो भाई फुल, क्योंकि मेरे साथ एक भाई भी है, तो इसलिए हम आराम से ही चलाएंगे, ज़्यादा नहीं। तो आप देख रहे होगे, मतलब मैं 98 पे चला हूँ तो भाई तो अलग ही चल रहा होगा। और मौसम एक नंबर खतरनाक वाला, कि मतलब मज़ा आ गया। मैं सोचा नहीं था कि, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले धूप निकल रही थी और अब देखो एकदम से छाए, एकदम से बारिश का मौसम हो गया है, वो भी बढ़िया वाला। इसको देख के मज़ा आ गया। राइड में जो कहते हैं ना, 100 चांद लग गए, वो आ गए दोस्तों, देख रहे हो। भाई हल्की हल्की बारिश के साथ, देख रहे हो। बारिश हो रही है थोड़ी तेज। तो देख रहे हो दोस्तों, इस मौसम में जो राइड करने का मज़ा है ना, मज़ा आ जाता है। ये देख रहे हो भाई का फुल। और आपको जल्दी मेरे चैनल पे मोटिफिकेशन की वीडियो आने वाली है दोस्तों, क्योंकि इस मंथ में मोटिफिकेशन कराने वाला हूँ, क्योंकि उस भाई से बात हो चुकी है तो पर। तो देखना और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना। दोस्तों मौसम इतना अच्छा हो रहा है ना कि मज़ा वाला, देख रहे हो साउंड, देख रहे हो, अलग ही बढ़िया। मज़ा आ गया मतलब आज वीडियो में दोस्तों। साउंड सुन रहे हो आप, एक नंबर साउंड आ रहा है, देख रहे हो। अगर 2 MT चलती हैं तो साउंड अलग ही आता है।